हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर वीडियोस डिवाइस फिक्सर। आज हम दिखाने वाले हैं ओप्पो a12 की कंडीशन जो है कि ये डेड है। इसमें प्रॉब्लम हमने डायग्नोस करने के बाद हमें प्रॉब्लम मिला है सीपीयू और एमएमसी के जो कम्युनिकेशन है वो प्रॉपर नहीं हो पा रही, जिसके कारण ये डेड कंडीशन है। तो हम इसकी पहले तो सीपीयू रिवॉल्व करेंगे। अगर सीपीयू रिवॉल्व करने से ये ऑन हो जाती है तो ठीक है, अगर ऑन नहीं हुई तो इसकी एमएमसी भी हम रिवॉल्व करेंगे। तो रिवॉल्व करते हैं और देखते हैं ये ऑन होती है कि नहीं। तो ये अभी पूरी तरीके से वर्किंग हो चुकी है, सारी चीज़ें इसकी वर्किंग है। तो इस तरीके से सीपीयू रिवॉल्व में प्रॉपर अगर क्लीनिंग का ध्यान देते हुए अगर काम करते हैं तो 90 to 100% चांसेस है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सक्सेसफुली ऑन हो जाती है। तो इस तरीके से मदरबोर्ड से रिलेटेड कंटेंट आपको अगर अच्छी लगती हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।